5 tips to stop snoring. अगर आप स्ट्रेट सोते हो तो आपकी टंग मूव्स टू द बैक ऑफ योर थ्रोट ब्लॉकिंग एयर फ्लो. तो स्लीप ऑन योर साइड एंड अलाउ एयर टू फ्लो इजीली. आप इंटरनल या एक्सटर्नल नेजल डायलेटर्स या स्ट्रिप्स यूज कर सकते हो. ये फ्लेक्सिबल होता है एंड यूज टेंशन टू ओपन द नेजल पैसेजेस. If you're overweight, then managing it would help क्योंकि it will reduce the amount of excess tissues in your throat that cause snoring. Allergies की वजह से आपको congestion होता है, which can block your airways, in turn making snoring worse. स्मोकिंग आपके एयरवेज को इरिटेट करता है एंड अल्कोहल से आपके मसल्स रिलैक्स होते हैं, मेकिंग इट वाइब्रेट एंड दस इंक्रीजिंग स्नोरिंग. तो अगर आपके पास कोई स्नोर करता है तो आप क्या करते हो, कमेंट्स में बताओ.